आज हम रिव्यू करने वाले हैं हमारे Realme Buds Q2 की। रिव्यू स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने इसके पहले Skullcandy Indie, OnePlus Buds और Buds Z यूज़ किया है। मैंने ये बड्स इसके लिए ख़रीदा है क्योंकि मुझे लगता है कि इस प्राइस सेगमेंट में एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन कोई भी नहीं देता है। तो सबसे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन और इसके केस की। जैसे कि आप देख सकते हैं ये कम्प्लीटली प्लास्टिक का केस है। इसमें चार्जिंग स्लॉट है सी पोर्ट का और इसकी जो क्वालिटी है केस की वो काफ़ी लो लगी मुझे और मेड होने की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी है। ये हाथ से फिसल जाता है, अगर आपके हाथ ड्राई है तो ये इजीली खुलता भी नहीं है। और जैसे कि आप देख सकते हैं इसके जो बर्ड्स हैं वो बहुत ही यूनिक और बहुत ही अट्रैक्टिव डिज़ाइन है और इसके जो टिप्स है उसमें येलो कलर की Realme का जो आइकॉनिक कलर है वो देखने को मिलता है। इसका जो केस है ये बहुत ही कॉम्पैक्ट है और ये बहुत ही छोटा है। ये आपके कॉइन पॉकेट में इजीली फिट हो जाता है। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे तो मैंने उसमें ऑलरेडी कहा है कि एक केस का साइज़ बहुत ही मैटर करता है क्योंकि आप इसे अपने डेली लाइफ में कैरी करोगे और इसके बल्की होने से आपको अनकम्फर्टेबल फील हो सकता है। और इस प्राइस सेगमेंट में केसेस का छोटा होना बहुत ही रेयर चीज़ है, बट Realme ने इस चीज़ का काफ़ी अच्छे से ख्याल रखा है और इसे काफ़ी छोटा किया है। बट ये केस फिर भी थोड़ा सा बल्की है क्योंकि ये बहुत ही थिक है। ये कॉम्पैक्ट है साइज़ में लेकिन थिक है, बट फिर भी मुझे इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई, दिक्कत नहीं हुई इसे अपने डेली लाइफ में अपने पॉकेट में कैरी करने से। अब बात करते हैं इसकी स्टेबिलिटी की, तो ये बड्स मुझे काफ़ी ज़्यादा स्टेबल लगे। अगर आप इसे पहन के जॉगिंग करते हो या रनिंग करते हो या अगर आप कोई भी एक्सरसाइज करते हो जिसमें बहुत ज़्यादा मूवमेंट है तो ये बड्स नहीं गिरेंगे। लेकिन अगर मैं अपना सर एकदम ज़ोर से हिलाऊं, बहुत ज़्यादा मूवमेंट करूं तो ये गिर जाता है। मैंने इसमें हेलमेट टेस्ट भी करके देखा और ये बड्स बिल्कुल परफेक्ट बैठते हैं। आप इसे हेलमेट में यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप इसे हेलमेट में यूज़ करोगे तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इसका एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन ऑफ करके रखिए, ट्रांसपेरेंसी मोड में रखिए, क्योंकि आपको एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन में कुछ भी सुनाई नहीं देगा और एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो प्लीज़ अवॉइड करिए उसे और वॉल्यूम लो रखिए अगर आप इसे हेलमेट के अंदर पहनने वाले हो तो। अब अगर इसकी फ़ीचर की बात करूँ तो ये IPX5 रेटेड है, यानी कि ये वाटर रेजिस्टेंट है। अगर आपने इसे पहना है और बारिश हो जाए तो इसे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। इसके जो कंट्रोल्स हैं वो टच पे काम करते हैं, टैप पे काम करते हैं, जिसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हो Realme Link ऐप के थ्रू। और ये ऐप बहुत ही ज़्यादा ईजी टू यूज़ है, बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट है। और ये ना सिर्फ इस बड्स के लिए है, आप Realme का कोई भी प्रोडक्ट लो, उसके स्मार्ट वॉच लो, उसके बल्ब लो या कोई भी स्मार्ट प्रोडक्ट लो, वो ऐप इससे कंट्रोल करने में हेल्प करेगा। ये वन फॉर ऑल ऐप है। इसमें सुपर लो लेटेंसी मोड भी है। अगर आपने मेरे पुराने वीडियो देखा है तो मैंने उसमें बताया है कि ये क्या होता है। इसमें जो डिले होता है साउंड का आपके फ़ोन से आपके ईयरबड में आने के लिए वो बहुत ही कम हो जाता है। इसमें वो 88 मिली सेकेंड्स का है। अब ये एक नॉर्मल यूजर्स के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा, कॉलिंग या म्यूज़िक के लिए कोई इशू नहीं है। बट अगर आप गेमिंग करते हो, PUBG वगैरह खेलते हो या कोई भी गेम खेलते हो तो उसमें आपको पता होगा कि थोड़ी सी भी डिले होने से चिकन डिनर मिस कर सकते हो। तो अगर आप एक गेमर हो तो ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। इसके फीचर्स में एक चीज़ की कमी है कि ये ऑटो डिटेक्ट नहीं करता। अगर मैं इसे एक कान से निकाल दूँ या अगर मैं इसे दोनों कान से निकाल दूँ तो ये ऑटो डिटेक्ट नहीं करेगा, म्यूज़िक को पॉज नहीं करेगा। ये एक बहुत ही माइनर सा फीचर है और मुझे नहीं लगता कि ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके मिस होने से मुझे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा। अगर मैं इसके सबसे इंपॉर्टेंट फीचर और इसके सेलिंग पॉइंट की बात करूँ तो वो ये है कि इसमें एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन है और इस प्राइस सेगमेंट में एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन मिलना बहुत ही रेयर चीज़ है। अगर आपको नहीं पता कि एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन क्या होता है तो मैं आपको बता दूं कि ये चीज़ आपके लिए बेहतर है, जो बड्स पहन रहा है उसके लिए बेहतर है। कॉलिंग या किसी भी और चीज़ से रिलेटेड नहीं है। ये करता क्या है कि ये आपके आसपास के सराउंडिंग से जितने भी नॉइज़ है
उसको कैंसिल कर देता है। यानी कि अगर आप कोई भी भीड़ वाली जगह पर हो जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ है, तो एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन करने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि आप एक रूम में हो अकेले और आपके साथ कोई भी नहीं है। ये इतना ज़्यादा इफेक्टिव और इतना ज़्यादा अच्छा है। अगर आप एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन के बारे में और जानना चाहते हो, अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए कैसे वर्क करता है, तो मैंने एक लिंक ऐड की है वीडियो के नीचे, आप उसे देख सकते हो। उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिल जाएगा। ये उनके लिए बहुत अच्छा है जो एक भीड़ भाड़ वाले जगह पे, जैसे कि अगर आप लॉन्ग ट्रैवल करते हो, अगर आप ट्रेन में ट्रैवल करते हो, मेट्रो में ट्रैवल करते हो, और अगर आप चाहते हो कि आप बुक पढ़ो या अगर आप थोड़ा सा शांति चाहते हो, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। प्लस इसे ऑन करने से आपकी म्यूज़िक क्वालिटी और भी बेहतर हो जाती है। अगर मैं इसके दूसरे फीचर की बात करूँ तो इसमें ट्रांसपेरेंसी मोड भी है। एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन का एकदम अपोजिट है, जहाँ पर एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन आपको ऐसा फील करवाता है कि आप एक रूम में बंद हो, वहाँ पर ट्रांसपेरेंसी मोड आपको ये फील करवाता है कि आपने बड्स पहने ही नहीं है। आप हर एक डिटेल, हर एक अनाउंसमेंट सुन सकते हो। और ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है, क्योंकि अगर आप ट्रैवल कर रहे हो आपके लिए अनाउंसमेंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप रास्ते में हो तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आसपास क्या है। अगर आप इसे हेलमेट में यूज़ करने वाले हो तो ट्रांसपेरेंसी मोड एक ऐसा इंपॉर्टेंट फीचर है जो आपके लिए मस्ट है, क्योंकि इससे आप आसपास की सराउंडिंग्स को ईजिली सुन सकते हो और अलर्ट रह सकते हो। और इसके बाद है इसका एक नॉर्मल मोड, जो एक नॉर्मल ईयरबड लगा के आपको फील होता है वो उससे फील होगा। इसमें कोई भी चीज़ नहीं होगी, ना ही इसमें ट्रांसपेरेंसी होगी ज़्यादा, और ना ही ये नॉइज़ कैंसिल करेगा। अगर मैं इसके बैटरी लाइफ की बात करूँ तो ये आपको एक फुल चार्ज में 28 आवर्स का बैकअप देता है। इसका ईच बड आपको 7 आवर्स का बैकअप देता है। ये बहुत ही सफिशिएंट बैकअप है, क्योंकि यूजुअली आप एक ईयरबड को कंटिन्यूसली 28 आवर्स के लिए यूज़ नहीं करते हो, आप उसे 3 to 4 आवर्स के लिए यूज़ करते हो। मैं इसे अपने डेली यूज़ में कम से कम एक दिन में 5 आवर्स के लिए यूज़ करता हूँ, और ईजिली ये मुझे 4 to 5 डेज़ का बैकअप दे देता है। मैं आपको बता दूं कि ये फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, तो अगर आप इमरजेंसी में से थोड़े वक्त के लिए चार्ज करोगे तो आपको कोई ईजिली एक दिन का बैकअप दे देता है। लेकिन अगर आपने इसका एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन रखा तो ये आपको सिर्फ 20 आवर्स का बैकअप देगा, जिसमें से ईच बड्स आपके 4 आवर्स तक चलेंगे, जो मेरे हिसाब से काफ़ी सफिशिएंट है। अब बात करते हैं इसके दूसरे सबसे बेस्ट पार्ट की, वो है इसका साउंड क्वालिटी। अगर मैं ऑनेस्टली कहूँ तो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस प्राइस सेगमेंट में ऐसी साउंड क्वालिटी कोई भी बड्स दे सकता है। इसके जो ड्राइवर्स है वो 10 mm के हैं, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये बर्ड्स जी के जैसे थोड़े साउंड करेंगे, बट अगर मैं ऑनेस्टली कहूँ तो बर्ड जी इसके आसपास भी नहीं आएगा। अगर मैं बर्ड जी को 6 की रेटिंग दूंगा आउट ऑफ 10 साउंड क्वालिटी के लिए, तो मैं इसे दूंगा 9 की रेटिंग आउट ऑफ 10। ये इतने बेस्ट है, इसके बेस इतने लाउड है और इतना फन है इसमें म्यूज़िक सुनना। मैं बता नहीं सकता कि आपको ये कितना अच्छा है, और ये बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल रहा। रियलमी बड्स ने इसमें बहुत अच्छा काम किया है म्यूज़िक के लिए। अगर आप एक म्यूज़िक लवर हो और अगर आप बहुत ज़्यादा मल्टीमीडिया यूज़ करते हो, मूवीज़ वगैरह देखते हो, तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि इसके साथ आपको मिलता है एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन। और अगर आप वो ऑन कर दो तो कितनी भी नॉइजी एनवायरनमेंट होने दो, आपको गाने और मीडिया एकदम क्रिस्प और एकदम क्लियर सुनाई देंगे। मुझे इसमें कोई भी डिस्टॉर्शन नहीं मिला, ना ही इसके हाई नोट्स पे ना ही लो नोट्स पे। साउंड क्वालिटी में ये मुझे बहुत ही ज़्यादा बेस्ट लगा। अब बात करते हैं इसके माइक की, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आपको मेरा रिव्यू करने का स्टाइल अच्छा लगा, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और शेयर करो अपने उस दोस्त को जिसे इसकी ज़रूरत है या जो सोच रहा है ये बड्स खरीदने के लिए। अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो बाय करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक है उसे यूज़ करो। आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं होंगे, जो प्राइस है वही प्राइस में मिलेगा, बट चैनल को सपोर्ट होगा। तो मैं आपको बता दूं कि ईच बड्स में आपको 2 माइक मिलते हैं, और ये फीचर सुनने के लिए ऐसा लगता है कि ये बहुत ही अच्छा वर्क करेगा, इसकी माइक क्वालिटी बहुत ही अच्छी होगी, पर ऐसा नहीं लगा। इसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी एवरेज लगी। मैंने ये टेस्ट करने के लिए 2 एनवायरनमेंट का यूज़ किया है, एक इंडोर और एक आउटडोर। और आउटडोर में भी मैंने कोशिश की कि एक मैं बहुत ही नॉइज़ वाले लोकेशन में जाके बात करूं और एक बहुत ही आइसोलेटेड बट आउटडोर वाली लोकेशन में बात करूं, और रिजल्ट्स कुछ इस तरीके से थे। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बारिश है और आसपास बहुत नॉइज़ है, गाड़ी आ रही है, ऑटो चल रही है और बारिश हो रही है, और इसमें नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा कैच करता है ये हमारी वॉइस को। आपने जैसे कि अभी देखा कि आउटडोर क्वालिटी इसकी बहुत ही पुअर है, लेकिन अगर आउटडोर में कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो, जैसे कि ये लोकेशन, तो आपकी जो वॉइस है वो काफ़ी अच्छी सुनाई देती है। जैसे कि आपको पता है कि इसमें ऑटो डिटेक्ट है नहीं, तो आपकी वॉइस क्वालिटी को और अच्छी करने के लिए, माइक क्वालिटी को और अच्छी करने के लिए एक ट्रिक है, आप इसमें जो लेफ्ट वाला बर्ड है वो निकाल करके एज अ माइक यूज कीजिए, और आपका जो माइक क्वालिटी है वो ड्रास्टिकली इम्प्रूव हो जाएगा। आपको रियलाइज हो रहा होगा कि अभी ये कितना ज़्यादा इम्प्रूव्ड है। तो अभी ये इंडोर है,
और आपको पता चल रहा होगा कि इसकी इंडोर क्वालिटी बहुत ही सुपर्ब है। ये बहुत ही अच्छे से आपकी वॉइस को कैच करता है। इसकी इंडोर क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, आप सुन सकते हो कि कोई भी डिस्टरबेंस नहीं है, कोई भी नॉइस नहीं आ रही है, बहुत ही अच्छे से आपकी वॉइस को कैच कर रहा है। तो जैसे कि आपने देखा कि इसकी इंडोर क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसकी आउटडोर क्वालिटी बहुत ही पुअर है, ये बहुत ज़्यादा नॉइस कैप्चर करता है और आउटडोर के लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो बहुत ही ज़्यादा कॉल्स में रहते हो और उन्हें कॉल्स लेने पड़ते हैं, आउटडोर हो या इंडोर हो, तो मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूँगा। लेकिन अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसे इतनी कॉलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है और जो मोस्टली कॉल्स इंडोर ही लेता है घर में या ऑफिस में, तो डेफिनेटली मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट में इससे भी घटिया क्वालिटी के माइक मिलते हैं। दैट्स ऑल फॉर नाउ, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। थैंक यू। अरे यार, मैं ये बोल रहा हूँ, ये कान में ना ये मेरा फिट नहीं है, ये निकल जाता है ऐसे। ये पता नहीं, मेरे को लगता है मेरे ये कान छोटे हैं और ये कान बड़ा है। ये कान में बराबर फिट हो जाता है एकदम ऐसे, ये फिक्स है। मतलब ये तो मैं हिलाऊं तो हिले नहीं है। मुझे लगता है ये वाला कान मेरा छोटा है। ये कान मेरा छोटा है क्या? ऑपरेशन कराना पड़ेगा क्या? ये जब जितने बर्ड्स ये तो होते हैं ना रिव्यूअर, उनके तो फुल होते हैं स्टूडियो AC वाला फुल। हम गरीब यूट्यूबर हैं, नाम चेंज करके मैं गरीब यूट्यूबर कर देता हूँ। हमारे पास ना AC है, हमारे पास गरीब टेक गुरुजी गरीब टेक गुरुजी कर देंगे। और लाइट तो है नहीं, ये बाहर की लाइट पे देखो हमारे चिप हुए दीवारें में, ये तो कोई कलर चिप हो रहे हैं। चेयर देखो कितनी गरीब वाली है भाई। हम ऐसे मैनेज कर रहे हैं यूट्यूब। ठीक है, तुम भी आ जाओ नहीं तुम आ जाओ। ये है मेरा असिस्टेंट, यहाँ पर आओ। और जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है हमारे YouTube के बिहाइंड द कैमरा मैन। ये असिस्ट करते हैं सारी की सारी। जो ये सेटिंग आप देख रहे हो, ये इन्होंने ही किया है। ये बहुत छोटे हैं, लेकिन ये हच का छोटा रिचार्ज है, यानी कि छोटे क्या बोलते हो, छोटे पैकेट में बड़ा धमाका। समझ गए आप? जा सकते सर। थैंक यू सर। आप स्वेट वगैरह तेरी भैंस का कुत्ता मार लो। हटे ना साले, जाना मक्खी कहीं बैठ जाए जाके फूल वूल में। देखो मैं केक खिलाऊंगा अगर तू दूर रहेगा तो जैसे कि आपने देखा, इसकी इंडोर क्वालिटी तो अच्छी है, बट आउटडोर क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। ये बहुत ही ज़्यादा नॉइस कैप्चर